नमस्कार दोस्तों, मेरे स्कॉर्पियो S9 में DF एरर नो स्टार्ट 800 किलोमीटर आ गया था, जिसका समस्या का समाधान मैंने घर पे ही किया। और ये फंक्शन में स्कैनिंग करने के बाद पता चला कि डोजिंग मॉड्यूल ब्लॉक हो गया है। उसको कैसे घर पे ही प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए, इस वीडियो में मैंने सारे स्टेप बाय स्टेप बताया है। आप बिना SCR स्कैनिंग मशीन रूटीन के भी कर सकते हैं। सिर्फ साफ़ करके गाड़ी हार्डली 50 से 60 किलोमीटर चला दीजिए, उसके बाद ये एरर अपने आप हट जाएगा। एरर की प्रॉब्लम में आपको घबराना नहीं है। आप इसका समस्या का काम हर 10 से 15 मिनट में समस्या का प्रदान कर दीजिएगा। DF डोजिंग क्लीनिंग करने के बाद गाड़ी चला दें। आप हार्डली 60 की स्पीड में और रेस पहले दे दें, तो आपका घर पे समस्या पूर्ण रूप से ख़त्म हो जाएगा। हमारा OBD लॉन्च का स्कैनर है, जिससे हम अभी स्कैन कर रहे हैं। उसके बाद हम सारा प्रॉब्लम इससे भी सॉल्व हो जाएगा। और या तो आप कंपनी में ले जाके आई स्मार्ट से भी चेक करवा सकते हैं, और इससे भी पूर्ण रूप से पूरी तरह से इसमें समस्या इस स्कैनर से भी ख़त्म हो जाती है। ये बेस्ट स्कैनर है अभी। ATF रीजनरेशन। DF डोजिंग मॉड्यूल क्लीन करने के बाद गाड़ी को रीजनरेशन किया गया। 10 से 15 मिनट प्रोसेस लगता है। उसके बाद फिर आप गाड़ी 50 से 60 किलोमीटर चलेगी। एक्सलेटर उससे RPM गया पहले ख़त्म हो सकता है, और आपका ये प्रोसेसिंग चालू हो गया। ये RPM और ऊपर जाएगा। ये DF मॉड्यूल है, डोजिंग मॉड्यूल। इसमें देखिए PPT वीडियो मैंने देखा कि प्रेशर डाल के PPT अब छोड़ रहा है डोजिंग मॉड्यूल। ये मेरा PPT रिपोर्ट आ गया, ये प्रॉब्लम आया। और उसके बाद ये समस्या गाड़ी में लाइट ख़त्म हो गई। इसका नोजल और उसमें चलने के यहाँ बाद आता है। एरर जो आपको ये बता रहा है, यहाँ पे डोजिंग मॉड्यूल है, इसको टाइट कर दिए। और इसका उसके बाद DPF यहाँ मैंने गाड़ी थी हाईवे स्कॉर्पियो। पे ले जाके ट्रायल किया, और ऑटोमेटिकली सूट मार्क्स बढ़ गया था, जिसकी वजह से लाइट आ रहा था। जिसका वीडियो मैं इसमें दे दिया हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। आप कम घर पे DF मॉड्यूल थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
और आप समस्या गाड़ी को 30 से 50 किलोमीटर चलाएं। यदि नाइट में गाड़ी 50 से 60 की स्पीड में लगातार चला। चैनल सब्सक्राइब करें, आगे के वीडियो के लिए बेल आइकन ऑन करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।